आज हम आपको दिखा रहे हैं सीलिंग फैन। सीलिंग फैन में क्या क्या आइटम होते हैं, पहले हम आपको ये दिखाते हैं। सीलिंग फैन का जो कवर होता है उसके दो पल्ले होते हैं, एक ऊपर का एक नीचे का। उसके बीच में एक रिंग लगी होती है जो मैग्नेट बनाती है, और दो वायरिंग होती हैं, एक ऊपर लगती है और एक नीचे लगती है। एक शाफ्ट उसमें लगता है और एक स्टेटर होता है। ये स्टेटर है, ये शाफ्ट है। ये वायरिंग छोटी है, ये उससे बड़ी वायरिंग है। इसका नंबर है 6202, छोटी वाली का नंबर है 6201, और ये नीचे का पल्ला हुआ और ये ऊपर का हुआ। अब हम आपको दिखा रहे हैं स्टेटर क्या होता है। ये स्टेटर होता है, स्टेटर के अंदर कॉइल भरी जाती है। ये कॉपर की, एल्युमिनियम की दोनों होती है, मगर कॉपर ज़्यादा बेस्ट होता है। अब हम आपको दिखा रहे हैं कि वायरिंग में क्या दिक्कत होती है। आपका पंखा आवाज़ करने लगता है, चलता है, घर घर की आवाज़ आती है, तो आप समझ लीजिए आपके पंखे की वायरिंग ख़राब हो गई है। कभी कभी क्या होता है, वायरिंग जाम हो जाती है तो शाफ्ट कट जाता है। वायरिंग सीज हो जाएगी तो शाफ्ट चलते चलते घिस जाएगा और शाफ्ट कट जाएगा। जब शाफ्ट कट जाएगा तो ये वायरिंग आपकी आराम से निकल जाएगी। अब एक वायरिंग ऊपर लगती है इस तरह से, एक वायरिंग, ये वायरिंग यहाँ बैठेगी इस पोजीशन पे, और नीचे वाली वायरिंग इस पोजीशन पे बैठे। इसको जब शाफ्ट में बैठाया जाएगा, शाफ्ट को जब स्टेटर में बैठाते हैं तो इसको इस तरह से बैठाला जाता है। उसके बाद इसको प्रेस किया जाता है। प्रेस करने से ये सेंटर पे आके फिट हो जाएगा। उसके बाद ये वाइंडिंग कंप्लीट करने के बाद में पहले वायरिंग को ग्रीसिंग करते हैं। ग्रीसिंग करने के बाद इसको नीचे के पल्ले में बैठाते हैं। उसके बाद इस वायरिंग को भी ग्रीसिंग करते हैं। ग्रीसिंग करने के बाद ऊपर वाले पल्ले में इसको भी बैठा दिया जाता है। फिर इसको इस रिंग से और ये जो स्टेटर है इसकी मैचिंग कराते हैं। इसको बिल्कुल मैच हो जाना चाहिए, जो स्टेटर अपने हिसाब से इसके अंदर जा सके और बिल्कुल सेंटर पे हो। ये नहीं कि आपका आधा में लग रहा, आधा रिंग बाहर है और स्टेटर आपका अंदर है, तो ये मैग्नेट काम नहीं करेगा। ये बिल्कुल सेंटर पे ही बैठना चाहिए। दोस्तों, आज हम आपको केवल हर सीलिंग फैन का हर आइटम दिखाया है। कल आपको वाइंडिंग का तरीका बताएंगे। साथियों, अब अगले वीडियो में आपको हम आगे का वाइंडिंग सिस्टम दिखाएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।